ये लड़की इतनी रात में अकेला होता है, तभी कुछ दूरी पर एक ट्रक ड्राइवर की नजर उस लड़की पर जाती है और वो ट्रक ड्राइवर लड़की का अकेले होने का फायदा उठाना चाहती है। तब वो लड़की डर के मारे पास के वॉशरूम में चला जाता है और तभी उसे वॉशरूम के बाहर किसी के पैर दिखाई देती है, जिससे लड़की पूरी तरह से डर जाती है और उसे वहाँ से भागने के लिए उसके ऊपर कुछ चीजें फेंक रही होती है। ये आदमी कोई और नहीं बल्कि ट्रक ड्राइवर होता है, जो लड़की के सामान फेंकने से वहाँ से चला जाता है। उस आदमी के चला जाने के बाद लड़की वॉशरूम से बाहर निकलती है ताकि एक सेफ जगह पर जा सके, लेकिन ट्रक ड्राइवर अभी भी वहीं पर मौजूद था, जो लड़की पर हमला कर देता है और एक बेहोशी का इंजेक्शन लगाकर लड़की को बेहोश करके अपने साथ ले जाता है।